नमस्कार, मैं जयंती आपका अपने चैनल जया लिटरेचर में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं अपनी कुछ कविताएं लेकर आपके सामने प्रस्तुत हूँ। पहली कविता है नौकरी की तलाश। नौकरी की तलाश में दर दर भटकता रहा, नौकरी की तलाश में दर दर भटकता रहा, घर बाहर छोटे बड़ों की डांट में सहता रहा। टिकट खिड़की हो या राशन की दुकान हो, बिजली घर हो या बैंक की कतार हो, हर जगह बस यही सुना, ऐ मिस्टर जल्दी न कीजिए, हड़बड़ी न मचाइए, नंबर न भूलिए, गिनती न गड़बड़ाइए, प्लीज़ क्यू में आइए, प्लीज़ क्यू में आइए। अंत में तंग हुआ, लाचार हुआ, जिल्लत की ज़िंदगी छोड़ मरने को तैयार हुआ, जिल्लत की ज़िंदगी छोड़ मरने को तैयार हुआ। पर वहाँ भी भारी भीड़ लगी थी, आधी से अधिक जनता बाहर ही खड़ी थी। पर वहाँ भी भारी भीड़ लगी थी, आधी से अधिक जनता बाहर ही खड़ी थी। सारी लाइन तोड़कर मैं सबसे आगे आ गया, मरने की जल्दी में मैं सारे नियम बिसरा गया। तंग हो यमदूत ने कसकर मुझे डांटा तभी, जल्दी क्यों करते हो जी, तुम आए भी तो हो अभी। पर मैं तो फिर भी न माना, बढ़ने लगा गाता ये गाना, अब जो होगा अंजाम देखा जाएगा, अब नहीं तो देर में यम की समझ कुछ आएगा। अब जो होगा अंजाम देखा जाएगा, अब नहीं तो देर में यम की समझ कुछ आएगा। अंत में यमदूत ने मुझसे कहा, अरे ओ मिस्टर जरा इधर तो आइए, नंबर न भूलिए, गिनती न गड़बड़ाइए, प्लीज़ क्यू में आइए, प्लीज़ क्यू में आइए। अंत में यमदूत ने मुझसे कहा, अरे ओ मिस्टर जरा इधर तो आइए, नंबर न भूलिए, गिनती न गड़बड़ाइए, प्लीज़ क्यू में आइए, प्लीज़ क्यू में आइए। धन्यवाद। मेरी अगली कविता का शीर्षक है माता केवल काव्यमयी है। तो आनंद उठाइए। शुष्क गद्य सा नीरस जीवन, माता जिसमें काव्यमयी है। शुष्क गद्य सा नीरस जीवन, माता जिसमें काव्यमयी है। क्या मैं लिखूं माँ पर कविता, माँ तो केवल काव्यमयी है। करुणा का अवतार है माता, माता ही वात्सल्यमयी है। शुष्क गद्य सा नीरस जीवन, माता जिसमें काव्यमयी है। करुणा का अवतार है माता, माता ही वात्सल्यमयी है। शुष्क गद्य सा नीरस जीवन, माता जिसमें काव्यमयी है। गीले बिस्तर पर जो सोकर सूखे पर शिशु को दुलराए, छींक जरा सी आ जाने पर जो पास बैठ माथा सहलाए। छींक जरा सी आ जाने पर जो पास बैठ माथा सहलाए। खुद भूखे रहकर भी जो अपने बच्चों को दूध पिलाए, खुद भूखे रहकर भी जो अपने बच्चों को दूध पिलाए। ऐसी वह ईश्वर की रचना सृष्टि में वरदानमयी है। शुष्क गद्य सा नीरस जीवन, माता जिसमें काव्यमयी है। भावों का निर्बाध स्रोत है, ममता की नीरव सरिता है। भावों का निर्बाध स्रोत है, ममता की नीरव सरिता है। पिता गद्य है जीवन का, पर माता तो सुंदर कविता है। बहती जिसमें भावों की धारा, ऐसी वह केवल भावमयी है। ऐसी वह केवल भावमयी है। बहती जिसमें भावों की धारा, ऐसी वह केवल भावमयी है। शुष्क गद्य सा नीरस जीवन, माता जिसमें काव्यमयी है। क्या मैं लिखूं माँ पर कविता,
माता तो वात्सल्यमयी है। शुष्क गद्य सा नीरस जीवन, माता जिसमें काव्यमयी है। मेरी अगली कविता भी माँ को ही समर्पित है। तो चलिए, यह मुक्तक जैसी छोटी सी कविता सुनिए। माँ मुझको कुछ ऐसा वर दो, माँ मुझको कुछ ऐसा वर दो, जिससे यह अभिशापित जीवन पुष्पित नव मधुबन हो जाए। ऐसी नदी बहा दो जग में, ऐसी नदी बहा दो जग में, बारंबार नहाकर पीड़ा अमल धवल चंदन हो जाए। माँ मुझको कुछ ऐसा वर दो, जिससे यह अभिशापित जीवन पुष्पित नव मधुबन हो जाए। शूद्र स्वार्थ परमार्थ बने अब, शूद्र स्वार्थ परमार्थ बने अब, मन न विकल हो तिरस्कार से। तेरे आंचल की स्निग्ध छाँव में, तेरे आंचल की स्निग्ध छाँव में, त्रिविध ताप शीतल हो जाए। माँ मुझको कुछ ऐसा वर दो, जिससे यह अभिशापित जीवन पुष्पित नव मधुबन हो जाए। ऐसी नदी बहा दो जग में, बारंबार नहाकर पीड़ा अमल धवल चंदन हो जाए। बारंबार नहाकर पीड़ा अमल धवल चंदन हो जाए। माँ मुझको कुछ ऐसा वर दो, जिससे यह अभिशापित जीवन पुष्पित नव मधुबन हो जाए। धन्यवाद।